आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको X7 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पे शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जाने वाली प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन हो सकता है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट जो है वो कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग लेगा। उसके बाद ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। फिर ऑटो सेलेक्ट जो आपने ऑफ किया है उससे जो है वो ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल लगाने पर आवाज़ जाने लगेगी।